अरे मम्मा मम्मा, इस बड़े से बॉक्स के अंदर क्या है? अभी तक आपने मुझे बताया ही नहीं। अरे बेटा, इस बड़े से बॉक्स के अंदर तुम दोनों के लिए एक मिलिट्री वाला जीप है। अरे वाह मम्मा, मिलिट्री वाला जीप, तो फिर इसे आज चलाकर मजा आ जाएगा। लेकिन मम्मा, यह जीप तो टूटा हुआ है। अरे नहीं बेटा, यह जीप टूटा हुआ नहीं है, यह ऐसे ही रहता है। लेकिन मम्मा, इस गाड़ी को सिर्फ मैं ही चलाऊंगा। अरे ठीक है चिंकू भैया, इस गाड़ी को आप ही चलाओ, मैं आपके पीछे बैठ जाता हूँ। ठीक है चिंटू, अब मैं इस गाड़ी को चालू करता हूँ और हम चलते हैं अब बाहर घूमने। और फ्रेंड्स, आप लोग नेक्स्ट पार्ट के लिए वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो।